نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم والمولى الكريم. بہت ہی عزیز ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری آواز پہنچ رہی ہے آپ لوگوں تک ٹھیک؟ جی آواز آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب. جی جی ماشاء اللہ آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم اور احسان ہے کہ اتنے سخت حالات میں بھی ہماری الحمدللہ کچھ نہ کچھ سرگرمیاں جاری ہیں، اور یہ جو ایپس اویلیبل ہیں کمپیوٹر پر، اللہ ان لوگوں کو، ان کی ایجاد کرنے والوں کو ہدایت کی توفیق دے، اس سے بہت سارے کام ہمارے بن رہے ہیں. تو زوم ہی پر آپ لوگوں سے ملاقات ہو رہی ہے، اور اللہ کا بڑا فضل و کرم اور اس کا احسان ہے کہ یہ پروگرام مختلف نوعیتوں کے جاری ہیں. آج کا جو ٹاپک ہے وہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ ہم اس ملک میں جو کام کرنا چاہتے ہیں، تو یا تو لوگوں سے ان کی ذہن سازی کے لیے ان سے ملنا پڑے گا، ان سے ملاقاتیں کرنی پڑے گی، مختلف پلیٹ فارمز پر ان سے گفتگو کرنی پڑے گی، تحریریں بھی لکھنی پڑیں گی، انفرادی ملاقاتیں ہوں گی، اجتماعی ملاقاتیں ہوں گی، ٹی وی ڈیبیٹس ہوں گے. تو یہ ایک بہت بڑی اسکل ہے، ہم کو اس سے بھرپور طریقے سے کام لینا ہے. ابھی جو میں نے آپ کو آیت سنائی کہ واحسنوا ان اللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ اہل ایمان سے ارشاد فرما رہے ہیں کہ احسان سے کام لو، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. اس کی بہت آسانی سے اس کو سمجھ میں آ سکتی ہے یہ بات کہ ہم ہر کام جو کریں گے اس کو احسن طریقے سے انجام دیں. جب ہم اس بات پر کنوینس ہیں، اس بات کے قائل ہو چکے ہیں کہ مختلف پلیٹ فارمز پر ہم کو اپنی بات رکھنا، مؤثر طریقے سے رکھنا، یہ فن ہمیں آنا چاہیے. میں اسی پر چند باتیں آپ سے عرض کروں. اس کا یہ مطلب قطعی نہیں ہے کہ میں بہت پرفیکٹ ہوں، بہت اچھی تقریریں کر سکتا ہوں، اس لیے آپ حضرات کو بھی بہت اونچے پلیٹ فارم سے کچھ ہدایتیں دے رہا ہوں. الحمدللہ ایسی کسی قسم کی کوئی غلط فہمی لاحق نہیں، بلکہ صرف عرض یہ کرنا ہے کہ مختلف چیزیں جو پڑھنے میں آتی ہیں، مختلف تقاریر جو سننے میں آتی ہیں، ان سے جو باتیں اچھی لگیں، جن سے طبیعت متاثر ہوتی ہے اور طبیعت بے ساختہ چاہتی ہے کہ ہم بھی ایسے ہی کچھ کہیں، ایسے ہی کچھ لکھیں، تو ایسے پوائنٹس، نکات میں نے کچھ جمع کر لیے ہیں، میں آپ کو وہ سنانا چاہتا ہوں. میں بھی کوشش کروں گا مستقل مسلسل، آپ حضرات سے بھی درخواست ہے کہ آپ بھی کوشش کیجیے. ہماری تحریک سے وابستگی کے لیے یہ ایک پرائیورٹی کا کام ہے، یہ ایک پرائیورٹی کا کام ہے. اس کی ترجیحی طور پر ہم کو اس کو ایڈاپٹ کرنا چاہیے. ہمارے پاس جو چیزیں موجود ہیں جن سے ہم لوگوں سے کچھ کہہ سکتے ہیں وہ بہت اہم ہیں. لوگ تو مختلف موضوعات پر تقریریں کرتے ہیں، پرندوں پر، جانوروں پر، اور مختلف قسم کی عناوین کے تحت باتیں کہتے ہیں، اور بہت اچھی طرح سے رکھتے بھی ہیں اس کو آڈینس کے سامنے، سننے والوں کے سامنے. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ تحریک اسلامی سے وابستگی، ہمارے پاس جو عقائد ہیں ان کے جو مضامین ہیں میرے اچھے بھائیوں اور بہنوں، وہ اتنے اہم ہیں اور اتنے اپیلنگ ہیں، ان میں اتنی کشش، ان کا اتنا راست تعلق زندگی سے ہے
कि जब हम उसको पेश करेंगे इंशाल्लाह तो लोग उसको बहुत तवज्जे से सुनेंगे। जैसे मिसाल के तौर पर हमारे पास तस्वुर है वहदत आदम कि हम सब सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है। ये कोई मुंह देखी बात नहीं करते हैं हम, बल्कि ये हमारा अकीदा है। कुरान मजीद में इसको बहुत खोल कर और अहादीस में इसे बहुत वजाहत के साथ पेश कर दिया गया कि तमाम इंसान एक ही माँ और बाप की औलाद है। कितना अच्छा मौजू गुफ्तगु है। देखिए हमारे पास तस्वुर अजमत आदम का है। आज इंसान अपने आप को छोड़कर भूलकर दूसरी मखलूकात को पूछता है। हमारे पास ये तस्वुर है अल्लाह ताला के पास से दिया हुआ कि कायनात में सबसे अशरफ मखलूक अगर कोई है तो वो इंसान है, बनी नौ आदम है। तो बनी नौ आदम को ये एहसास दिलाना कि तुम इस जमीन पर अल्लाह के खलीफा हो। मिसाल के तौर पर अगर आप क्रिश्चियनिटी को देखें तो उनके पास तस्वुर यह है कि आदमी गुनाहगार पैदा हुआ है, गुनाहों के बोझ के साथ इस जमीन पर इंसान को उतारा गया। ये जो तस्वुर है ये बहुत सामने वाले को एक तरह से बुझा देता है। अब अगर आप इंसानों से ये कहेंगे हम जैसा हमारे पास बुनियादी तस्वुर यह है कि अजमत आदम का तस्वुर, हमारे पास एक मोहकम निजाम जिंदगी, हमारे पास अल्लाह ताला का दिया हुआ निजाम जिंदगी, हमारी गुफ्तगुओं में, हमारी तकरीरों में, हमारी इंफरादी इज्तिमाई मुलाकातों में आप देखिए कि जब ये कहा जाएगा कि हमारे पास इंसानों का दिया हुआ नहीं बल्कि अल्लाह ताला का दिया हुआ निजाम जिंदगी है तो आप खुद अंदाजा कर सकते हैं या कर सकती हैं कि उसके कितने गैर मामूली नतायज हमको हासिल होंगे। मौसर अंदाज में, इफेक्टिव अंदाज में बात कैसी की जाए इसको आज एक साइंस का दर्जा दे दिया गया है। मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस अपने अफराद को तैयार करती हैं, उनको तैयार करने के बाद उनको सुनती हैं, उनको फीडबैक देती हैं कि यहाँ आपसे गलती हो रही है, यहाँ इसलाह जरूरी है वगैरह वगैरह। अब हमको भी अपनी डर और झिझक को दूर करना चाहिए। हमको ये समझना चाहिए कि हमारे पास एक बेहतरीन टूल है, हमको इसको इस्तेमाल करना है, अपनी जबान को, अपनी तकरीर को, अपनी गुफ्तगु को इससे लोगों को सुनाना है, चाहे खुतबात जुमा हो, दुरूस कुरान हो, दुरूस हदीस हो, तकारीर हो, गर्ज ये कि कोई भी प्लेटफॉर्म हो, उसमें हमको अपनी इस डर और झिझक को दूर करके तहरीक की इस प्रायोरिटी और तरजीह को अपने सामने रख कर अपने आप को डेवलप करना है, गुजरे हुए कल के मुकाबले में आज हमारा ज्यादा अच्छा रहे इस पर हमको मुतवज्जे होना है। कुरान मजीद जो हमारे पास अल्लाह की किताब है जो तमाम इंसानों के लिए, ये किताब हमको ये गुर सिखाती कि किस तरह से अल्लाह ताला ने इंसानों से खिताब फरमाया, अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने कैसी अपनी रिपोर्ट्स अल्लाह के हुजूर पेश की, चाहे वो सैयदना नूह अलैहिस्सलाम हो, सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम हो, मुख्तलिफ अंबिया के ये जो मकालिमात और डायलॉग्स हमको कुरान मजीद में पढ़ने को मिलते हैं इसको हमें अपने सामने रखना चाहिए। गैर अंबियाई शख्सियतें जो कुरान मजीद में जिनका तस्करा है तो उनकी भी जो तकारीर है उनको बाकायदा कोट किया गया है कुरान मजीद में। कुरान मजीद के इतनी कीमती सफात पर उनकी तकारीर को कोट किया गया है। मिसाल के तौर पर मर्द मोमिन जो फिरौन के दरबार में तकरीर करता है, इतनी लाजवाब तकरीर है, इतनी टू दी पॉइंट तकरीर है कि बस कुछ ना पूछिए, बेसाख्ता उस मर्द मोमिन से इश्क हो जाता है। कितने सलीके से अपनी बात उसने फिरौन के दरबार में बातिल परस्तों के सबसे बड़े
समझ लीजिए इख्तदार के सामने उसकी आंखों में आंखें डालकर कितने सुकून से अपनी बात कही। उनको इस बात का, उस शख्स को इस बात का यकीनन खदशा होगा कि मेरी इस हक की ताईद में ये तकरीर, ये मेरी जान भी ले सकती है। तो देखिए कि ऐसे क्रिटिकल मौके पर कितने सलीके से उस शख्स ने बात की। जैसे मैं आज आपके सामने बात कर रहा हूं तो मुझको इस किस्म का कोई टेंशन नहीं है, लेकिन आप तसव्वुर कीजिए कि उस मर्द मोमिन को कितना टेंशन होगा जब वो फिरौन के दरबार में अपनी बात रख रहा होगा और सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की ताईद में अपनी बात करने खड़ा हुआ था वो शख्स, जबकि फिरौन ये कह रहा था कि छोड़ो मुझे ताकि मैं इस मूसा को कत्ल कर दूं। आप सोचिए ऐसे डिक्टेटर के सामने तकरीर, जाहिर है कि उसमें उस शख्स की कुछ सलाहियत ही होगी। हमको भी इस तरह की सलाहियत अपने अंदर पैदा करना है। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने कैद खाने के साथियों से तकरीर फरमा रहे हैं, उसको पढ़ें, उसको देखें कितनी अपील है उसमें, कितने दिल से निकली हुई बात है। हमको एक बात जो अपने अंदर पैदा करनी है वो ये है कि शोह नफ्स से बचिए, अपने नफ्स की तंगी से बचें। जब हम अपने नफ्स की तंगी से बचेंगे तो हमारी गुफ्तगुओं में, हमारी बॉडी लैंग्वेजेस ये बात सामने आएगी कि हम दूसरों को भी अप्रिशिएट करेंगे। वरना खुद सताई, अपनी तारीफ, अपनी बड़ाई, बस अपने ही ताल्लुक से कुछ बातें, दूसरों की गुंजाइश उसमें कम अगर हो या ना हो तो ये शोह नफ्स है। तो शोह नफ्स की तारीफ भी पढ़ लीजिए, तफी में बहुत अच्छी लिखी गई है, और उससे बचने के लिए अल्लाह ताला से बाकायदा दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमको शोह नफ्स से बचाए ताकि हम अपने साथियों की सलाहियतों का एतराफ कर सकें, उनको अप्रिशिएट कर सकें। इससे हमारी बात ज्यादा मौसर तरीके से हम अपने भाइयों और बहनों से कर सकेंगे। इसमें सिलसिले में एक बात और जहन में रखिए कि बॉडी लैंग्वेज का ख्याल रखिए। हमारी बॉडी लैंग्वेज कैसी होती है? तकरीर करते वक्त क्या हम बिल्कुल बेजान, एक बेहिस मुजस्मे की तरह तकरीर कर रहे हैं, या तकरीर के साथ साथ हमारी तमाम चीजें भी उसमें इन्वॉल्व हैं? हमारी खड़ा रहना, हमारा कुछ बातों का कहना, हाथों का इस्तेमाल करना वगैरह वगैरह, ये बहुत अहम है। इस पर भी हम अल्लाह से दुआ करें। अब तकरीर की बॉडी लैंग्वेज में आंखों से इशारे करना, जाहिर है ये पसंदीदा नहीं है, औरों के पास शायद इसकी गुंजाइश हो, लेकिन हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे कहा है कि आंखों से इशारे करना या कुछ ऐसी बात कहना जो किसी और के ताल्लुक से उसमें कोई तजहीक का पहलू निकलता हो, तो जाहिर है कि इसकी गुंजाइश हमारे पास नहीं है। तान और तंस, हमारी किसी भी तरह की गुफ्तगु में और तनकीद बराए तनकीद, इस पर इसका बहुत एहसास हमको रखना चाहिए। ये चंद बातें जो थी ये शुरू में अर्ज करनी थी। अब आपको इंशाल्लाह आसिम साहब हमारे साथी वो आपको बताते हुए जाएंगे, लेकिन जब मैं आसिम जब मैं कहूँ तभी आप उसको डिस्प्ले करना शुरू कीजिए, वरना वो लोग उसको पढ़ना शुरू करेंगे और मेरी बात को कम सुनेंगे। जी जी इंशाल्लाह। ओके, तब मैं आपसे यह करना चाह रहा हूँ कि जिस मौजू पर हमको तकरीर करनी उसकी भरपूर तैयारी चाहिए। देखिए कहना बहुत आसान है लेकिन अमलन करना मुश्किल है, इसमें टाइम जाता है, लेकिन हमको अपना वक्त लगाना है। हमको आपको समझ लीजिए कि जुमे का खुतबा देना है, कोई दर से कुरान में कोई बात आपको कहनी है, तब ये ना हो कि साल हा साल से चंद आयात का दर्स दे रहे हैं बस उसी टेप को चला रहे हैं, तो ये सही नहीं है। लोग इमीडिएट इसको समझ लेते हैं कि साहब कुछ चीजें जो आपकी जबान की नोक पर हैं तो आप उसको एकदम बिल्कुल समझ लीजिए मैकेनिकल अंदाज में वो चीजें आपकी जबान से अदा हो रही है। ये कमी दूर होगी उस वक्त
जब हम उसके लिए बाकायदा तैयारी करें, हम रेफरेंसेस देखें, मुतालिका अहादीस को कोट करें, वो इंशाल्लाह अभी आपके सामने और भी बात आ जाएगी। मौजूदा हालात के रेफरेंस में, रिलेवेंस में बात कीजिए। अपनी बात ऐसी ना हो कि बहुत बहुत पहले गुजरे हुए हालात और गुजरी हुई बातें आज के हालात, जैसे समझ लीजिए आज इतनी बड़ी वबा फैली हुई है, इससे लोग कितने बेबस हैं, कैसे घुटने टेके हुए तमाम इंसान पूरे कुर्रे अर्ज पे पड़े हुए, ये एक ऐसा तसव्वुर दिलाती है हमको ये चीज कि आप इंसान कितना मजबूर है। तो हमारी गुफ्तगुओं में इसका तस्करा भी आए कि साहब इंसान कितना मजबूर है। आज के हालात देखिए, आज के हालात हमको यही बात बताते हैं। अपनी तकरीर में तसन्नो से काम न ले, रटिए मत रटिए, बगैर तकल्लुफ के बात करने की आदत डालिए। इसका मतलब ये नहीं है कि एक आमियाना अंदाज में गुफ्तगू करें या ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जो जरा अच्छे ना लगते हों, जो सखाहत से गिरे हुए हों, बल्कि अच्छे से अल्फाज का इस्तेमाल हो और बगैर तकल्लुफ के और बगैर तसन्नो के हम फितरी अंदाज में अपनी बात को रखें। दूसरी बात जो मैं आपसे इसके तहत अर्ज करना चाहता हूं, अपनी तकरीर खुद सुने। आज इसके डिवाइसेस मौजूद हैं, पहले बहुत मुश्किल था टेप हो फिर वो टेप सुना जाए, अब तो ऐसा है आप अपना मोबाइल ऑन कर दीजिए, उसमें आप अपनी तकरीर को खुद सुन सकते हैं। अपनी तकरीर को बार बार सुनिए और उसको तनकीदी एक एंगल से उस पर गौर कीजिए। बास लोगों का कुछ तकिये कलाम बन जाता है, तो वो तकिये कलाम के इस्तेमाल से परहेज करें, ये कमजोरी हो जाती है, लोग इसी कमजोरी पर अटक जाते हैं। हम जब कहते थे वो, तो हम लोग उनका लेक्चर भूल जाते थे, और कितनी दफा उन्होंने अपने 40 मिनट के लेक्चर में isn't it कहा है, हम इसी को जोड़ते रहते थे। तो हमारी ये तकिये कलाम लोगों के लिए फितना ना बने। देखिए मैंने भी आपसे कहा तो ये जो इस तरह की जो जुमले हैं वो बगैर समझ लीजिए बगैर इंटेंशन के वो हमारी जबान से फिसल जाते हैं। इस पर इसको नोट कीजिए और इससे बिल्कुल परहेज कीजिए, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। लोगों से अपनी तकरीर पर फीडबैक लीजिए। आमतौर से लोग ये समझते हैं साहब फीडबैक इसलिए ले रहे हैं कि भाई तारीफ की जाए उनकी, नहीं, फीडबैक तनकीदी नुक्ते निगाह से। आप कहेंगे साहब बताइए हमारी तकरीर में आपको क्या कमी नजर आई, क्या इसमें हमको अपनी इस्लाह करनी चाहिए। ये जो जज्बा है कि मुझको क्या इस्लाह करनी चाहिए, मुझको अपनी इस तकरीर में किस कमी को दूर करना चाहिए, इस फीडबैक को लेने की हिम्मत अपने अंदर पैदा करें। हिम्मत की जरूरत, वरना होता यह है कि भाई अगर मैं कह दूं कि साहब फीडबैक दिए तो लोग बहुत सारे फीडबैक देते बैठ जाएंगे और फिर मैं ही अपनी निगाहों में मैं ही गिर जाऊंगा और मैं एहसास कमतरी मुबतला हो जाऊंगा वगैरह वगैरह, ऐसा नहीं होता है। आप जब लोगों से कहेंगे साहब मैं चूंकि चाहता हूं कि अपनी बात को सलीके से रखने के लिए कुछ चीजें करूं, तो उसमें मैं जो कहता हूं बताइए इसमें आपने क्या चीज इसमें ऐसी पाई जिसको मुझको छोड़ देना है। जैसे मैं एक जमाने में इस कॉम्प्लेक्स में था कि मैं बहुत सारी बातें अंग्रेजी जुमले कह देता हूँ बीच बीच में, तो मैं एक एक से पूछता था कि बताइए ये उर्दू की तकरीर में बीच बीच में अंग्रेजी के जुमले कैसे लगते हैं। कुछ ने कहा कि भाई अगर अच्छा हो आप ना करें, कुछ ने कहा कि नहीं अच्छा है, थोड़ी सी तब्दीली चेंज आ जाता है और आदमी स्टीरियोटाइप सुनते सुनते अचानक कोई बात ऐसी सामने आ जाती है। तो मैं कह रहा हूँ कि इसका भी फीडबैक का लेने का एहतमाम जरूर कीजिए।
अब फीडबैक अपने जो बेतकल्लुफ साथी हैं उनसे लीजिए, जो बेतकल्लुफ साथी हैं वो बताएंगे भी आप किताब है ये इसमें ना आपकी ये गलती है, फला चीज तुम बार बार कहते रहते हो, वही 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 दोहराते रहते हो, तो वो बगैर तकल्लुफ के आपसे कहेंगे, तो फीडबैक जरूरी है। इसमें एक और चीज जो अपने जहन में रखना है हमको वो ये कि अपने मौजू की अहमियत को वाजह करें कि मैं साहब क्यों तकरीर इस मौजू पे कर रहा हूं। बार बार सामीन के सामने इस बात को खोलना चाहिए एक मुकर्रर को कि साहब मैं अपनी बात को इसकी क्यों कह रहा हूं, मैं इसकी वजाहत क्यों कर रहा हूं, ये मेरा टॉपिक उन्वान क्यों है, इसको जस्टिफाई हमको करते रहना चाहिए। इसलिए कि एक और चीज है जो बहुत अहम है वो ये कि अपनी बात को पुरजोश अंदाज में रखिए। इसका ये मतलब नहीं कि खामोखा समझ लीजिए गाड़ी फरफरा रही है, आंखें लाल हो गई हैं, मुंह से थूक उड़ा है, ये नहीं है, बल्कि जिंदगी से भरपूर अपनी बात को रखिए। एक मैकेनिकल अंदाज में बिल्कुल पथराई हुई आंखें, बिल्कुल संगीन चेहरा ये ना करें। इससे क्या होता है कि एक बहुत गलत किस्म का लोग सो जा रहे हैं, लोग जमाइयों पर जमाइयां ले रहे हैं, लेकिन जरा मुकर्रर जो है वो अपनी बात को जारी रखे हुए, तो मुझको मुकर्रर पर बहुत रहम आता है उस हालत, वो अपनी बात ही खत्म कर। मैं तो कहूँ जब लोग इस तरह से बोरियत का बहुत ज्यादा ऐसा एहसास हो तो अपनी बात को खत्म कर देना चाहिए, इसलिए कि लोगों के पास आमादगी नहीं है सुनने के लिए। मरहूम अख्तरुज़्ज़मान नासिर साहब हमको अखबारियात के बहुत सारे दर्स देते थे, तो उसमें जहां जमाई आई और बिलखसूस अगर मुझको जमाई आ जाती थी तो आप यकीन नहीं करेंगे मौलवी साहब अपनी बात को खत्म कर देते थे। वो कहते बस आज के लिए इतना काफी, मैं जो बात कह दिया इतना काफी है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये भी स्मार्टनेस है। अब कुछ लोग अगर शरारतन जमाई लें, कुछ लोग शरारतन अगर हूटिंग करें, तो जाहिर है कि हमको उसको समझना चाहिए और उसके बाद ही फिर ये फैसला करना चाहिए कि मैं अपनी बात को जारी रखूं या ना रखूं। इसमें एक और चीज है वो हेलो डॉक्टर साहब, आपका यहाँ पर लो नेटवर्क बता रहा है, उसकी वजह से आपकी आवाज हल्की सी कट रही है। जी जी, मैं ऐसा कर रहा था कि अपनी अभी आ रही आवाज ठीक से भी आवाज आ रही है, लेकिन हल्का सा उसमें डिस्टरबेंस है। नेटवर्क यहाँ लो बता रहा है अभी आपका ये दो एक मिनट में। अच्छा अच्छा ठीक है, अभी अभी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। जी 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 ओके, तो मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था कि सामीन को अपनी तरफ मुतवज्जे रखें, सामीन की तवज्जे बहुत जरूरी है, उनके तजस्सुस को कायम रखें कि भाई आप क्या कहना चाहते हैं, अभी आप इसके बाद का क्या आपका नुक्ता है। तो ये एक मुकर्रर का कमाल है कि लोगों की लोगों को अपने से वाबस्ता रखे। मैं ये नहीं कहता हूं कि बांध कर रखे, लेकिन एक हकीकत यह है कि वो इस बात की पूरी कोशिश करे कि लोग उसकी उससे पूरी तवज्जो और दिलचस्पी के साथ उसके उसकी बातों को सुने। हम कुरानी आयात के हवाले दें तो बाकायदा कुरानी मजीद की आयात पढ़ें और उसका हवाला भी दें। आमतौर से अहादीस को हम कोट करते हैं, तो अहादीस का मतन अगर अरबी हो तो फिर क्या पूछना, क्या बहुत बड़ी खूबी की बात है, वरना किस हदीस की किताब से ये हदीस ली गई है उसका उसका इजहार बहुत जरूरी है, उससे बात में बहुत ज्यादा वजन महसूस होता है। मैं आपको कोई वाकया सुना रहा हूं, अब अगर मैं आपको उस वाकये का सोर्स भी बताऊं कि मैंने किस किताब से इस वाकये को लिया, तो उसमें बला का हुस्न पैदा हो जाता है।
सामने वाला सोचता है कि साहब बहुत तैयारी के साथ और बहुत अप टू डेट विथ रेफरेंस बात कर रहे हैं। ये कहना बहुत आसान है कि मैंने फला से सुना, फला ने बहुत दफा कहा, बहुत दफा कहा, बहुत दफा कहा। हमको बजाय इसके बहुत स्पेसिफिक बिल्कुल टू द पॉइंट बताइए कि कौन सी आयत है, कौन सी हदीस है, कहाँ से ली गई है। ये वाकया जो आप सुना रहे हैं तारीखी वाकया, उसमें तारीखी वाकये के अफराद के सही नाम हो, उसके बाद फिर ये हो कि साहब वो आपने किस किताब से उसको लिया है, ये भी बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। सामीन से कुछ वादे भी करें, कुछ वादे करें कि साहब मैं आखिर में या बाद में आपको वाकया सुनाऊंगा, बाद में आपको एक अच्छा सा शेर सुनाऊंगा, एक बहुत अच्छी सी आपको कोई मुख्तसर सी वाकया सुनाऊंगा, कहानी सुनाऊंगा। तो इससे क्या होता है कि लोग उस वक्त तक कि उनका तजस्सुस बरकरार रहता है। बाज दफा लोग याद भी दिलाते हैं कि तकरीर खत्म करके कहाँ जा रहे हैं, अभी तो आपने कहा था कि आप कुछ वाकया सुनाने वाले हैं, कुछ शेर सुनाने वाले हैं। तो इस तरह से लोगों का तजस्सुस बरकरार रखिए, उनका शौक बरकरार रखिए। मैं इंशाल्लाह अभी आपको कुछ अच्छी चीजें तकरीरें आपको सुनाऊंगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और आपको इंशाल्लाह बहुत मजा आएगा उसमें। अल्लामा इकबाल के, नवाब बहादुर यार जंग की। मैं सच बताऊं आपसे कि जब मैं इस तकरीर की इन पॉइंट्स की तैयारी कर रहा था तो मैंने दोबारा अपने निकात को देख रहा था तो मैं रो रहा था, आज भी रोता हूँ। हालांकि मुझको तकरीबन याद है वो कि, लेकिन इतने अच्छे अंदाज में कहे गए। तो इस एतबार से हमारे पास एक रिच, एक बहुत हम मालदार हैं, हमारी तारीख बहुत जगमगाती है, हमारे पास कहने को बहुत कुछ, कई मौजूदात पर हम कह सकते हैं। भारत इसमें एक बात ये भी है कि अपने मौजूद से बिल्कुल ना हटे आप, ये ना हो कि एक बात शुरू की और किसी और तरफ निकल गए, अब उससे मजा आ रहा है कहने में तो वही कह रहे हैं। जो पहला जो कमिटमेंट था कि मैं इस मौजू पे तकरीर करूंगा तो वो मौजू एक तरफ रह गया। तो इसमें ये भी है कि ये कहा जाए कि साहब ये ना कहा जाए कभी भी कि साहब मैं असल में तकरीर की तैयारी नहीं कर सकता, मैं तकरीर की तैयारी नहीं कर सकता, ये कभी ना कही। जाहिर है कि इस अगर आपने ना भी की हो तकरीर की तैयारी खुदा ना खास्ता, तो कहना क्या जरूरी है कि मैं तकरीर की तैयारी नहीं कर सकता। लोग ये समझ साहब तकरीर की तैयारी नहीं कर सके, लेकिन तकरीर के लिए खड़े जरूर हो गए। तो ये चीज भी लोगों के लिए एक तरह से वो दूरी पैदा हो जाती है, एक मुकर्रर और एक सामे के दरमियान एक दूरी पैदा होती है। लोगों को उनकी कमजोरियों पर आर मत दिलाइए, कमजोरियों को ना उछालें, उनके उयूब को मौजू गुफ्तगु ना बनाए, और इख्तलाफी मसाइल ना छेड़े। बिल्कुल बहुत जरूरी है ये, क्योंकि इन मसाइल में पढ़ना, कमजोरियों पर उसको मौजू गुफ्तगु बनाना, इस पर जबान बहुत चलती है, इस पर कुछ ज्यादा तैयारी की जरूरत नहीं पड़ती। आदमी बहुत बेतकान बहुत देर तक कह सकता है और अपने मौजू से बासानी हट जाता है। तो हमको इससे, इस ड्रिफ्ट होने से परहेज करना है, लोगों को निगेटिव मोड में ना ले जाएं, बल्कि पॉजिटिव मोड में रखें, खुद की तारीफ और ताली से परहेज करें। मैंने ये कहा है, मैंने बहुत कहा है, हजार हाँ तकरीरें मैं कर चुका हूं, इस तरह के जुमले ना कहें, इसलिए कि ये ताली और तारीफ अल्लाह ताला को बिल्कुल पसंद। हमारी तकरीर का असल मुद्दा और मकसद ये है बरादरान अजीज और मोहतरम बहनों, वो ये कि हम एक तब्दीली लाना चाहते हैं। लोग तकरीर करते हैं बराए तकरीर करते हैं, लोग तकरीर करते हैं कि उनकी तकरीर के चर्चे हों, उनकी जबानदानी के चर्चे हों, बहुत जोशीली तकरीर करते हैं, बस पूछिए मत क्या मजा आता है जब वो तकरीर करते हैं। तो हमको तकरीर इसके लिए नहीं करनी है, हमको तकरीर इसलिए करनी है कि लोगों के अंदर, हम अपने अंदर पहले और लोगों में एक मतलूबा तब्दीली लाएं, चेंज लाएं, चेंज लाएं। ये चेंज लाना बहुत जरूरी है। आज के इस दौर में हमसे क्या चेंज मतलूब है,
इसका इजहार फरमाइए। माजी के शानदार माजी के हवालों से ही अगर आप बात करेंगे तो लोग कहेंगे कि साहब ये माजी में रहते हैं, ये हाल और मुस्तकबिल से इनका कोई वास्ता नहीं, ये माजी में रहते हैं। क्या अच्छी बात कही थी सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने कि हमने इस्लाम को अपने ड्राइंग रूम की किताबों में बंद कर दिया। जब भी हम कहते हैं साहब फला आप देखिए हमारी तारीख, फला किताब पढ़ लीजिए, फला वाकया सुन लीजिए, तो उससे ऐसा लगता है कि आप लोगों को ये बताना चाह रहे हैं कि आज से 30 साल पहले, 50 साल पहले, 70, 80, 90 साल पहले हमारी क्या हालत थी, हम कितने अच्छे थे। तो मौलाना कह रहे हैं कि इसको किताबों से बाहर निकालिए और कहिए कि साहब हमको आज ये करना है, और हम इस तब्दीली के साथ अपने अंदर भी, आपके अंदर भी, हर एक में इस तब्दीली के साथ हम उठकर खड़े हुए हैं और अपनी बात को रख रहे हैं। हमारी सरगर्मी जिसमें सारी सरगर्मियां, सच्ची बात तो ये है कि हमारी तमाम सरगर्मियां वो सिर्फ अल्लाह के लिए। मैं आपसे कुछ बात कह रहा हूं अभी तो ये सिर्फ अल्लाह के लिए, ताकि मेरा रब मुझसे खुश हो जाए, हम अपने रब से बे इंतहा मोहब्बत करें, उसकी खुशी के लिए कोई पत्थर अनमूव्ड और अनटर्न न रहने दे, बल्कि हम अपने रब को खुश करने के लिए जाहिर है कि तमाम सरगर्मियां करते हैं। अब ये भी जो सरगर्मी है तकरीर की, तो ये भी सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी के लिए हो। तो मैं इस करना चाह रहा हूं कि नियतों की दुरुस्तगी ये बहुत जरूरी है, नियतों की दुरुस्तगी जरूरी है। और ऐसा नहीं है कि मैंने एक दफा नियत कर ली आज से साल साल पहले, नहीं, बल्कि नियतों की दुरुस्तगी हर दम जरूरी है। बार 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 इसको रिफ्रेश करना चाहिए, ऐ मालिक मैं जो कुछ भी कर रहा हूं बस तेरे ही तुझको खुश करने के लिए था, तू इसे कबूल फरमा ले, तेरी बारगाह में मेरा ये अमल शर्फ कबूलियत पा जाए तो मैं कामयाब हो गया। ये चीज ये बहुत जरूरी है। देखिए जो बात दिल से निकलती है उसका अपना असर होता है। आपने शिकवा में पढ़ा होगा, अल्लामा इकबाल ने बहुत उम्दा बात लिखी कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है पर नहीं ताकते परवाज रखती है, पर नहीं होते हैं उसके पास, लेकिन दिल से निकली हुई बात सामने वाले के दिल में पहुंचती, ये बहुत जरूरी है। आपको कई आपको ऐसी मिसालें दी जा सकती हैं कि जिनमें कहने वाला बहुत बगैर तकल्लुफ के कुछ बातें कह रहा था, लोग उसकी बातों से मुतासिर हुए चले जा रहे थे, इसलिए कि वो अपने दिल से इन बातों को रखा था। उसकी जो अंदरूनी तड़प थी, उसकी जो लगन थी, उसका जो दर्द था, उसका जो इंसानों के तई वो जो चाहता था कि उनमें तब्दीलियां लाए, ये इस जज्बे ने उसकी बातों में बड़ा असर पैदा कर दिया। तो हमको भी अपने अंदर इन इन असरात को कैसे लाएं, इसके लिए जरूरी है कि अपने दिल से ये बातें अपनी बात के सपोर्ट में दलायल दें, दलायल दें, ऐसी बात हवा में ना कह दें बल्कि उसके लिए दलीलें दें कि साहब देखिए मैं जो आपसे बात कह रहा हूं उसकी दलील ये, मैंने जो अभी आपसे कहा कि भाई इसमें ये और ये और ये तब्दीलियां जरूरी हैं, तो आप देखिए कि जिन लोगों में ये तब्दीलियां आ जाती हैं तो उनकी बात में कितना वजन पैदा हो जाता है। माहिरीन के हवाले दीजिए, हवाले जरूरी है, वजाहत में तशबीहात दीजिए, मतलब ऐसा समझाइए कि जो बिल्कुल उसमें जिंदगी से भरपूर लगे। जैसे मिसाल के तौर पर मैं आपसे कहता हूं, हमको जो साहब पढ़ाते थे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाते थे, तो वो जब ये कहते थे
कि टुमारो आई विल वॉक स्ट्रेट फॉरवर्ड इनटू पीरियोडिक टेबल, तो ये केमिस्ट्री का पूरा एक चैप्टर। तो वो ये नहीं कहते थे कि टुमारो आई विल स्टार्ट दिस न्यू चैप्टर एंड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, डोंट मिस इट, ये ऐसा कह सकते थे? वो ये नहीं कहते, वो कहते थे कि टुमारो आई विल वॉक स्ट्रेट फॉरवर्ड इनटू पीरियोडिक टेबल, मैं पीरियोडिक टेबल में कल बिल्कुल ठीक ठीक दाखिल हो जाऊंगा। तो इस तरह से लोग मिसालें देके अपनी बातों को समझाते हैं। इस पर कई बातें कही जा सकती हैं, मेरा ख्याल है कि इतना वक्त नहीं रहेगा, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा यहाँ रोक कर आगे बढ़ता हूँ। हमको टीम गेम खेलना है, एक टीम के साथ हमारा परफॉर्मेंस, मैं अकेला ही सही और मैं जो कह रहा हूं बस वही मुस्तनद, ये ना हो, बल्कि टीम को साथ में लेकर इन चीजों को करना है। हमारी तकरीर सिर्फ एक इंटेलेक्चुअल जिम्नास्टिक ना हो, वर्जिश ना हो, बल्कि वो तकरीर ऐसी हो कि उसमें ये लगे कि साहब आप जो है इन चीजों को आप बिल्कुल जिंदगी से भरपूर हैं, जिंदगी से भरपूर गुफ्तगू कर रहे हैं। मुताला बहुत वसी है, ये बहुत अहम है। आप जिस मौजू को पसंद करते हैं, जिस मौजू पर आप तकरीर करना चाहते हैं या तकारीर करना चाहते हैं, तो उनका बाकायदा मनसूबा बंद मुताला हो आपका, और उसमें बहुत वसी मुताला हो। हमारा मुताला जितना वसी होगा तो उतने ही हम रेफरेंसेस दे सकें, उतने ही रेफरेंसेस हम लोगों को दे सकें, और उतनी ही जान हमारी तकरीर में पड़ती चली जाएगी। तकरार से परहेज करें, अपनी गुफ्तगू में बार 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 एक ही बात की तकरार न करें, निकात को बार बार न दोहराएं। सामीन को, सुनने वालों को कुछ होमवर्क दीजिए उन्हें। होमवर्क के तौर पर आप किताबों के नाम दीजिए, किताब देखिए ये किताबें मैंने पढ़ी हैं, इन किताबों को मैंने पढ़कर आपको ये बातें आपसे अर्ज की हैं, आप भी अपने तौर पर इन किताबों को पढ़िए, आप मुझसे ज्यादा अखज कर लेंगे निकात को। तो किताबों के बाकायदा नाम दें, उनके बाकायदा रेफरेंसेस दें, उनके पेज नंबर कोट करें ताकि वो घर जाकर मुताला कर सके। फिर एक और बात जो इस सिलसिले में अर्ज करनी वो ये है कि जुमले बहुत छोटे छोटे, और अंग्रेजी का बहुत अच्छा लफ्ज है जो बहुत पसंद आता है, बहुत क्रिस्प जुमले। देखिए क्रिस्प आप समझ रहे हैं ना, क्रिस्प से क्या, क्रिस्प CRISP, क्रिस्प से क्या मुराद? मिसाल के तौर पर आप एक बिस्किट जो, अगर वो बिस्किट भीग जाए तो बिस्किट खाने में मजा नहीं आता है, लेकिन अगर वही बिस्किट अगर कड़क हो, क्रिस्प हो, तो उसके खाने में मजा आता है। जलेबी है, आप जाते हैं आप कहने जा वो लाल लाल जो जलेबी है वो दीजिए। क्यों लाल जलेबी लेते हैं लोग खासतौर से? इसलिए कि वो क्रिस्प होती है। तो जुमले भी क्रिस्प हों, और ऐसे जुमले होंगे जो बिल्कुल जबान पर चढ़ जाएं, तो ऐसे जुमलों की तैयारी कीजिए अपने स्टॉक में, अपने हथियारों में। जैसे तीर, एक तीर अंदाज के पास तीर होते हैं, तो ऐसे जुमले भी हों। मैं इंशाल्लाह उस पे कुछ की तरफ आपकी तवज्जो करवाऊंगा।